राम राम भाई सारे भाइयों ने। तो भाई आज अपने मोटर टैंक के टायर चेंज करने हैं और काम है वो कंप्लीट। बम्पर भी शाम के लिए आए, बस डलवाने रह रहे हैं और बस पेटी को काम और रह जाओगे 2-3 दिन को। फिर अपना मोटर टैंक भाई रेडी है बिल्कुल, घर जाने का नहीं है। और उन भाई को भी पेटी को काम रह रहा हो, टायर वायर ऑर्डर कर रखे हैं, जो पल वाली आएंगे पल वाली वीडियो मिलेंगी अपन ने उनकी देखने को नहीं है। बाकी भाई कुछ भाई कमेंट कर रहे हैं कि भाई इतनी बड़ी शर्त क्यों लगा ली। भाई वो तो बस पैसा, वो रोहित जो कह रहा हूँ कि भाई पहले दे विश्वास न हो, या वजह से 20,000 रुपये पैसा दे दिए पहले, बाकी इतने की पार्टी ना करी। उनमें तो कुछ आधे कम करके पार्टी करी खाने पीने की वैसी ना, मतलब अपना पीने की और भी बहुत चीज़ है, तो ऐसी कोई बात नहीं। बाकी आप वीडियो एंजॉय करो। समाल का पहुँच गए भाई, सोनू वाली स्कॉर्पियो, गुरु जी की थार, एक रैली से में आए, रैली करके। और ट्रैक्टर आ गो भाई अपना ये सुपर एडिशन, म्यूजिक पेटी काम चल रहा है, हमें दिखाएंगे। बम्पर देखो, अरे यू कहाँ कर दियो, यू कर दिया इतनी जल्दी काम। चल पेंट देखो भाई कितना मस्त है रो, आगो पसंद पेंट, बढ़िया लगा काम। अभी लंबाई ज़्यादा सी लग रही है टेरन की वजह से, है ना, चमक रहा हो वैसे। अगर दोनों ट्रैक्टर साथ काम होगा तो भाई दोनों ने साथ ही लेके चलेंगे। एक बार पेटी की बात करते हैं, पूछो कितना टाइम लगेगा। और अभी तो भाई बोर्ड को काम चालू हुआ है, काम करे ग्रुप पेटी में बनाए ग्रुप, देखिए सही बन रही है, बहुत बढ़िया कैश क्वालिटी मिलेगा। अभी तो 10% काम चालू करो है। चल कोई रोहित भी बनवा रहा हूँ भाई, टोचन गंग का दूसरी बेटी। भाई संभाल खाते आ गए और बहुत ही टाइम लगा दिया सोनू ने, रैली में दुखी कर दिया है। और ट्रैक्टर लेके चल रहे हैं, और टायर में लेके आएंगे महिंद्रा। चले बाबूजी, हाँ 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 बहुत बढ़िया। ये ले सुन, याने पहलवान नहीं भी करी है सोनू, बताइए। पंजा लड़ा, आओ आ जाओ भाई, आ जाओ। भीतर कौन जा रहा हो, बाहर लग रहा है यहाँ पे, अरे यहाँ रख ले, यहाँ पे, हाँ यहाँ पे आ जा। ये भाई दो पहलवान लड़ने के लिए तैयार है गए, पलवल पानीपत। सुन जुनसो आ रहा तो बैट मारना हमें कमर है। 1 2 हाँ दोबारा उल्टे सीधे भैया, रुक जाओ, मल्लगिरी चल रही है अभी। बाय करवा दी बेइज्जती तेने, टोचन में भी है। यार हैं, चलो टायर ने दिखाएंगे और बम्पर दिखाएंगे भाई अपने। चले सोनू भाई की बेइज्जती ना देखी जाएगी। लो भाई एडिशन निकाल रहे हैं बाहर, ट्रॉली लगाएंगे। कैसा हार को पंजे में दिया थे भाई चारों। अच्छा भाई के यहाँ भाई ठीक है, चल ट्रॉली तो जोड़, ट्रॉली के है ठेली के है। अबे यू डिजाइन मतलब ऑटोमेटिक आ रही है एजेंसी से ही, तो बारे में वो भी कर दो। अरे लिया मार दो ना।
लगवा भी दे। लिया, चल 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 बस। धुआं क्या ना दे रहा है? धुआं दबाया पे दबा देंगे। पेंटर वाले की दुकान पे पहुंच गए भाई। टायर भी दिखाएंगे अपन ने थोड़ी देर में। बम्पर भी कैसा काम है वो। चल अंदर। बस बस जगह है आगे। वो रखे भाई अपने घेरा। ट्रैक्टर और देख पूछेंगे कहाँ खड़े हो। ये देखो कंप्लीट है काम बिल्कुल। गंदे हरे हैं वैसे, वॉशिंग करके दिखाएंगे भाई सुबह ढंग से। अब तो डाल भी ना पाएंगे, सुबह ही डाल पाएंगे। बम्पर बम्पर कहाँ है? हाँ क्या में लगा बम्पर है? हाँ ये रहा वॉशिंग करनी पड़ेगी भाई। हाँ चमक देख कैसी चमक करवाइए। हाँ मोटा पैसा खर्च कर दियो। टायर लोड कर दिया भाई, प्लेट भी लगा दिया अभी। मतलब नट फुल टायर तो करे ना। और ट्रैक्टर भाई कौन से टायर? ट्रैक्टर के जॉन डियर के। और ट्रैक्टर लेकर आ रहा हूँ आगो भाई मॉन्स्टर टैंक का लेकर। इसके दोहराव का जो पेंट है वो भी करवा दिया। बाकी अब रात में यार थोड़ा कम क्लियरिटी दिखेगी, दिन में दिख जाएगी आपने बढ़िया। ब्लैक पेंट करवा दियो। कैसा काम है रो? बढ़िया बढ़िया सही है। हाँ बढ़िया। सुबह दिखाएंगे भाई और ढंग से वॉशिंग करके बम्पर और लगवा लें। साइलेंसर कहाँ है भाई? बम्पर भी लगा के रेडी कर दियो, हॉर्न लगा दिए। और फाइनल लुक भाई टायर वेयर ने डाल के सुबह दिखाएंगे। सोनू ट्रैक्टर लेके चलेगा टायर ने लेके, और हम मॉन्स्टर टैंक लेके जा रहे हैं। चलो भाई कल की वीडियो देख ली होगी अपन ने। रात हैगी तो टायर वायर ने ना डलवा पाए, तो अब टायर ने डलवाएंगे। ट्रैक्टर की वॉशिंग भी करवाएंगे। और जो 17 के घेरा के टायर डल रहे हैं उनने उस भाई के पास डाल के आएंगे जो इनके थोड़ा साइज और बढ़वा को 20 के आसपास करवा देंगे। और चलते हैं, खाना वाना खा कर रेडी है ट्रैक्टर का। अब बढ़िया तरह से लुक भी चेकआउट करवाएंगे अपन ने। चल दिए भाई ट्रैक्टर लेकर। सोनू स्विफ्ट डिजायर निकाल के लेकर आ रहा है। ट्रैक्टर भी चला गो साथ साथ, गाड़ी भी। ये रखे टायर और देखो कैसा लग रहा है। चली जाएगी। ट्रॉली जुड़वाते भाई। चलन ना भाई, बस पहुंचने वाले हैं टायर वाले की दुकान पे। लो भाई पहुंच गए दुकान पे। तो ये टायर निकलवाने हैं, इसमें से घेरा टायर डलवा दे भाई। देखते हैं क्या लुक निकल के आएगी मॉन्स्टर टैंक की। रॉड रखी है इसमें ये वाली, कहते थोड़े और ज़्यादा टाइट करने हैं। लो भाई काम चालू है, वो जराजर चल गई। नट निकाल दिए, जैक लग गई भाई। और इसके जो नट थोड़े बहुत ढीली है ये टाइट कर दिए। इस वाले टायर के और रह रहे हैं बस। लो भाई एक टायर डल के रेडी है वो, ये देखो लुक। गैप देखो कितना रहेगा, मतलब जितना एजेंसी से ट्रैक्टर आया हो 16 के टायर है, इतना गैप है फिलहाल।
बीच में भी इतना ही है, कोई फर्क ना हो। ये देखो वो 17 का है, ये 18 है। और भाई वॉशिंग होने के बाद देखिए लोग कितना गया, कितने ऊंचे है। बस भाई 5 मिनट और लग रही है काम आने में, मजे आ जाएंगे मजे। कैसा लगा होटल? बढ़िया 17 लग रहा है। ये दोनों टायर भी निकलवा दिए भाई, हवा निकल रही है। तो इनमें से टायर टिप दोनों बाहर निकलवाने हैं और ये प्लेट बाहर निकलवानी है दोनों की। फिर इनका काम चलता रहेगा, 1-2 दिन में इनको काम दिया जाएगा। पेंट है फिर इनको काम कंप्लीट है, पेंट को काम रह जाएगा। और ये देखो मज़ा आ गया भाई जो बात है ट्रैक्टर में। दूसरा टायर भी फटाने लगा भाई। पेंट देख लीजिए, अभी कच्चा हुआ थोड़ा सा पेंट। नीचे करवा गाड़ी लेके चले जा जब लिया। गर्मी पड़ रही है, ठंडी सी लगी, ठंडी बिल्कुल चिल्ड। और करवा थोड़ा से नीचे। हाँ ये भाई हो गया फिट। भाई दोनों टायर कह गए रेडी। अब अपन ने फाइनल लुक दिखाते हैं कैसी लग रही है भाई। 1 नंबर ट्रैक्टर लग रहा है, 1 नंबर के आते। बाकी पेटी को काम हो रहा है जी, फोटो लगता है गुरु जी को, फिर देखिए क्या लुक बनेगी। तो भाई देखो फाइनल लुक, ये देखो। दूसरा टायर की और देख ले भाई, कहाँ खो रहा है मैं, ये दिक्कत आ गई। ये देखो भाई बैक साइड पे भाई टेरन डलवा कर चल रहे हैं घर वॉशिंग करनी है ट्रैक्टर की, बहुत ही ज़्यादा गंदा हो रहा है। सोनू भी आ रहे हैं, भाई भी आएंगे गाड़ी में। लो भाई घर पहुंच गए और दोनों ट्रॉली ने ले आए। अब बैक है ना रही, सोनू कह रहा मैं करके देखूंगा। सोनू ने तो चलाई ना ट्रॉली, कर दे ओए, कर दिया काम, ओए कर दिया, बच गो बम्बर, बच गो काट। लगा तो दिए हैं, दिमाग तो कम ले भाई सोनू मलिक। ओए इतना सा बचाओ बम्पर और एक दाव देखिए भाई ट्रैक्टर, मजा आवाज भाई देख कर। बस चीता जैसा बन गो बिल्कुल। ये देखो, अब देखो भाई लुक बढ़िया से।
और भाई देखेंगे अब शायद या तो ओए पानी भरेंगे टायर में, सुबह टायर में पानी भरने की सोच रहे हैं, तो या तो फिर सुबह ही वॉशिंग कर लेंगे। बस बस बस। और भाई इसके पेंट करने के लिए उसने 11,500 रुपये, जो पिछले रिम है प्लेट है, अगले रिमन पे करे और दोहराब है। और 6,500 रुपये भाई उसने लिए, जो इसको जाना घिरा। ओए स्क्रैच मार दिए बम्पर में। लग गई। अभी पेंट कच्चा हुआ है। कच्चो पेंट